के लोगों से। पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख, मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे। लश्करी खुशी बच्चों दीनी दोनों से बड़ी बात थी, हमें रोका था बहुतों ने। परिवार कुछ मुझे तुम क्या है रोकोगे, बिस्तर बना देंगे तुम लोगे अगर मैंने तो बेच कर छोड़ोगे। रुकेगी कलम नहीं जब तक जिंदा मैं मरूंगी तब तक निकलेगा जिंदा। मुझे लगता है जानती सब हूँ मैं, हार या जीत की होती नहीं चिंता। मैं सुनती हूँ लोगों को ज्यादा नहीं पर मैं जानती सबके हूँ दिल का। मेरे होते पड़ोसी अमीर जो पैसा या बातें बनाने से मिलता ये होगा नहीं सोचा नहीं किसी ने, करूंगी सब पैसों से लाखों का भरूंगी पेट में। मुझे नहीं कमाना पड़ने को घर, पहले भी बोला है मकसद भी है मेरा कमाना पैसा।